दोस्तों आप लोगों को पता है कि हम लोगों को छीं छीं करके, मतलब जब भी छींक आता है तो एक बार नहीं बल्कि 3 बार छींक होता है। ये क्यों होता है भला? हम लोगों को 3 बार ही क्यों छींकते हैं? वो इसलिए होता है क्योंकि एक इंसान का नाक का एरिया होता है वो लूज होता है, ठीक है। छींक किस लिए आती है? हमारे नाक में कुछ ऐसे पार्टिकल होते हैं जिसे शरीर अंदर नहीं जाने देता, उसे बाहर निकालना चाहता है। छोटा सा एयर में जो कि हमारे नाक में घुस गया है उसे निकालना चाहते हो तो पहली छींक से नाक का हिस्सा ढीला हो जाता है और दूसरी छींक में वो पार्टिकल अंदर से निकलकर नाक के बीच में आ जाता है और फाइनली तीसरी छींक में वो अंदर से निकल जाता है। यही कारण है। नंबर 2, बिल्ली की उम्र कितनी होती है? बिल्लियों की एवरेज उम्र होती है 10 से 15 साल। तो एक केस था बहुत ही अलग था। ग्रीमा पम नामक की एक बिल्ली थी, देखो इसकी उम्र देख लो, और ये साल 1967 से 2005 तक जिंदा रही। इसकी ओनर जैक परी थी और ये पूरी दुनिया की ओल्डेस्ट कैट में से एक थी और ये 38 साल 3 दिन जी थी और ये वर्ल्ड रिकॉर्ड में इसका नाम है और ये दुनिया की ओल्डेस्ट कैट में से एक है। नंबर 3, सन्स, SUN, ये होता है एस सन्स। मान लो सन्स लिख दे, बहुत सारे सन्स, ठीक है। तो इस सन्स को आप अपनी स्क्रीन में उल्टा करके देखो तो देखो ये सन्स है, ये अभी भी सन्स ही पढ़ा जा रहा है, मतलब उल्टा सीधा सेम पढ़ पा रहा है। नंबर 4, आपने तो ये सुना ही होगी, जो भेड़ होते हैं उसकी जो ऊपर देख रहे हो सफ़ेद सफ़ेद, इसी के हम स्वेटर बनाते हैं। ठंडे के मौसम में इनका ऊन हम लोगों द्वारा निकाला करते हैं और स्वेटर बनाते पर क्या हो कि भेड़ की लाइफ टाइम तक इनका ऊन निकाला ही ना जाए। अगर एक भेड़ का ऊन नहीं निकालेंगे तो इसे ऐसे से ऐसा हो जाए। देखो एक बार ऐसे बहुत सारे केसेस में हुआ, अगर किसी भेड़ का ऊन कई सालों तक ना निकाला गया, हालत ऐसा हो जाता है क्या है कि ऊन को छोड़ दिया जाए तब भी इनका बॉडी ओवरहीट करने लगता है। अगर आपको 50 से 100 स्वेटर पहना दिया जाए तो ओवरहीट होगा, आपका बॉडी गरम होने लगता है। नंबर 5, द रॉक, इन्हें तो आप जानते ही होंगे। इनके स्कूल के टाइम में इनकी इतनी बॉडी बिल्डर थी कि इनका फिजिक ऐसा था कि मानो जो बाकी स्टूडेंट्स थे कि उनके बारे में सोचते थे कि ये अंडरकॉप है, मतलब जो सिक्योरिटी काम कर रहे हैं, अंदर की खबर बाहर पहुंचाने वाले, तो इनके फ्रेंड ये सोचते थे। नंबर 6, जब भी आप कोई हिप हॉप या पॉप गाना सुनते हो तो ये तो आपको लेटेस्ट सॉन्ग्स पसंद होंगे। मम्मी पापा ये बोलते होंगे क्या सुन रहा है ये, ऑफिशियली पापा तो बोलते ही होंगे क्या सुन रहा है ये, क्या कर रहा है बेटा। इसका भी एक साइंटिफिक रीज़न है, पता है आपको। पापा लोगों को पुराने गाने हल्के फुल्के पसंद भी आते पर नए नहीं आते। ये इसलिए कि जब भी कोई एक इंसान 33 साल का होता है तब तक ये एक चीज़ छोटी उनके दिमाग में जिसे कहते हैं टेंस इससे ये होता है कि गानों का जो मज़ा होता है वो ख़त्म हो जाता है। 33 साल के बाद जैसे जैसे बुढ़ापा बढ़ता है वैसे वैसे चीज़ों को पसंद कम होते जाते हैं, जो कि यूथ में एकदम बहुत ज़्यादा होते हैं। इसी के चलते मम्मी पापा लोगों को ये गाने पसंद नहीं आते, पुराने वाले थोड़े बहुत आते हैं। नंबर 7, इस दुनिया का सबसे फेमस गेम कौन सा है? फेमस मतलब अगर आपके ग्रुप में PUBG सब जानते हैं तो ये नहीं है कि वो गेम फेमस है। वर्ल्ड लेवल में सबसे ज़्यादा किस गेम को जानते हैं, और ये एक्चुअली में वही गेम है, सबसे ज़्यादा कमाया भी है। उस गेम का नाम है माइलियो गेम का। माइलियो लाइफ टाइम में रेवेन्यू $33 बिलियन, लगभग करीब 1,80,000 करोड़। नंबर 8, आपने तो ब्रेड तो ज़रूर खाया ही होगा। ब्रेड के पैकेट में जो पहला ब्रेड होता है वो ऐसा रहता है और बाकी नॉर्मल ही होता है। एक सर्वे के हिसाब से 91% आदमियों ब्रेड पहले साइज़ को इसलिए नहीं खाते क्योंकि वो बहुत अलग अलग बाकी नॉर्मल को खाते हैं। अजीब है। नंबर 9, एक बच्चा एक दिन में एवरेज 200 बार स्माइल करता है और छोटे छोटे बच्चे जो होते हैं, एक लड़की 62 बार स्माइल करती है पर एक मैन को पता नहीं क्या हो गया, मैन 8 ही बार स्माइल करता है। नंबर 10, जो उल्लू होते हैं उनको आप हमेशा ऐसे नॉर्मली रूप में देखा होगा, ठीक है। क्या आपको पता है कि उनके पैर भी होते हैं, बस वो छुपे होते हैं और वो बहुत लंबे होते हैं। आप उसे ऊपर करके देखोगे तब लगेगा कि यह कितना नॉर्मली जीव है, उनकी भी पैर होते हैं। ये है पीछे की बात। नंबर 11, ये देखो कितनी क्रिएटिव इमेज है। ये देखो रईस लोग जो कि अमीर लोग होते हैं, क्या हाल है। अमीर के आगे देखो पेट निकल रहा हुआ है और जो पुअर हैं जो कि गरीब हैं ये सामान लाद रहा है और ये पीछे की तरफ पेट निकल रहा हुआ है। तो पोल को दिखाता है कि ये इंटरनेट की क्रिएटिव इमेज में से एक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, वीडियो पसंद नहीं आया तो वीडियो को डिसलाइक करो, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाइक लिखे सब्सक्राइब बटन के साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब के लिए टेक केयर।